अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू दिस चैनल। दोस्तों से ये सेट है ऑन और हवावे का। इसका मसला है चार्जिंग का, ये चार्ज नहीं कर रहा। ये देखिए अंदर से ख़राब हुई पड़ी है, इसकी जैक उल्टी लगी है। सो हमने पहले इसको ओपन कर लिया है, तो हमें बाद में ख्याल है आपके लिए वीडियो बना। तो ये बैक कवर है शीशे का, इसको सुकून के साथ साइडों से मतलब आराम से इसको ओपन करना है आपने। ये है शीशे का, वरना टूट जाएगा। अगर प्लास्टिक होती तो कोई इशू नहीं था, ये शीशे का। सो ये तो पहले हम उतार चुके हैं, और सबसे पहले इसकी बैटरी की जो स्ट्रिप है ना, वो उतारनी है आपने। स्ट्रिप उतर गई। उसके बाद यहाँ पे नट, ये भी हमने ऑलरेडी ओपन कर ली है। ये देखें जी, ये स्पार्किंग हुई पड़ी है, ये सुकून से खोलनी है। ये भी जी, ये देखें, ये लगी हुई है उल्टी। तो जिसने पहले लगाई है ना, ये उल्टी लगाई है। सो अंदर से भी ये चेक करें। तो ज़ाहिर सी बात है, इसने डैमेज ही होना था। तो सबसे पहले आप इसको उतारते हैं हम। हमारे कैमरे को फोकस नहीं आ रहा आज। सबसे पहले इसको हम करेंगे सोल्ड, उसके बाद थोड़ी सी वॉश करेंगे इसको पेस्ट के साथ। पेस्ट थोड़ी सी लगाएंगे। अच्छा, मज़े की बात मैं आपको एक और बताऊं, ये ओके हो गया। तो जो मज़े की बात है, ये देखिए, ये जैक, ये जो हमने उतारा है, और ये जैक इसको लगेगा। तो इसको कंपेरिजन इसका ये होगा कि हम देखेंगे कि आया कि ये सीधा या उल्टा यूज़र। अच्छा, ये देखें, यूज़र नहीं मिल रहा मुझे, यूज़र ढूंढे ना ज़रा। तो ये देखें, इस जैक को भी देखें आप, ये इस तरह गया, और इसको देखें, मतलब इसको ऐसे रखेंगे, मतलब ये सीधा इस तरह से है, ये सीधा इस तरह से है, इस शेप में। ये बिल्कुल मतलब अगर ये इधर, ये भी बिल्कुल सीधा लग जाएगा इधर। हमने देखना है इसके पॉइंट को कि कौन सा जो है पॉजिटिव का, कौन सा ग्राउंड का है। सबसे पहले हम इसको वॉश करते हैं, और उसके बाद मीटर से इसको चेक करेंगे। मीटर से ये चेक करेंगे कि ना, इसकी पॉजिटिव और नेगेटिव हमने देखनी है। तो बाज़ औक़ात हम अक्सर इस जगह पे आके ना भूल जाते हैं कि इसको चेक करने के बजाय ना हम बस ऐसे जो भी हमारे सामने वो आ जाए ना जब हम उसको लगा देते हैं। सो आराम से, कैमरामैन भी हमारा सोचता है। अच्छा जी, ये देखें, हंसी मजाक अपनी जगह बट काम अपनी जगह। तो ये देखें, अब हमेशा की बात है, अगर ये सीधी लग जाएगा दूसरी जैक की तरह, ये जैक हम इसको ऐसे ही सीधा लगाएंगे तो इसकी ये पॉजिटिव है, ये वाली साइड, ये नेगेटिव है। हालांकि इधर बोर्ड की जो है ना पॉजिटिव ये वाली है, ये नेगेटिव ये वाली है, पॉजिटिव कहता हूँ नेगेटिव, सॉरी, ये नेगेटिव ये वाली और पॉजिटिव ये वाली है। तो हमें कैसे हम ये चेक करेंगे? ये देखें, ये पॉजिटिव का, ये नेगेटिव का आपस में लगाया, सोई उठी। तो ये देखें, मैं ग्राउंड ये पॉजिटिव इधर रखूँगा
और नेगेटिव इधर। ये देखें बिल्कुल, अगर मतलब ये साइड चेक करें, ये बिल्कुल नहीं हिल रही, इसका मतलब ये पॉजिटिव है, ये बिल्कुल ये नेगेटिव है। सो ये जगह का मसला इशू सामने आता रहता है। तो ये इशू है कि आप देख सकते हैं, पहले इसको चेक करना आपने कि इसको पॉजिटिव किधर से है, नेगेटिव किधर से है। सो अब हम ये जैक इस पर लगाएंगे, क्योंकि इसकी जो पॉजिटिव है ये वाली है पॉजिटिव। ऐसे करेंगे ना, ऐसे ये सीधा, ये देखें ऐसे करेंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगी, ऐसे करेंगे ये पॉजिटिव हो जाएगी, ये नेगेटिव हो जाएगी। ये सीधा है इस तरह, ये इस तरह लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, मैं अब इसको लगा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने इसको फिट कर लिया, अब इसको सोल्डिंग करना है। अच्छा दूसरी बात ये, आपको अगर ना समझ लगे ना, मतलब इसको इस जैक को ना चार्जिंग की ग्रिप में के साथ इसको मतलब इसके वोल्टेज आप किसी जमाना से निकाल सकते हैं। बाज़ बात उल्टी होती हैं। जी जनाब, ये देखिए बिल्कुल फिट हो चुका है। इसको फिट करेंगे हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई भी काम हो ना तो बिस्मिल्लाह हम पे फर्ज है। इससे 100% उम्मीद होती है कि हमारा काम अच्छा है इंशाअल्लाह। वीडियो बढ़ दी कहीं बंद भी है, सेकंड चल रही है, सेकंड भी चल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। और ये आराम से क्या नहीं पड़ दे। अच्छा दोस्तों, ये बिल्कुल फिट हो चुका है। ये स्लिप लगा दी मैंने। आप भी इसको हम चार्ज करेंगे। ये भी देख लें कैसा आ गया ऐसे। ये देखें जी, शुक्रिया दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों।